Friends, I want to address you briefly on this plausible sounding, nice sounding phrase, one nation, one election, but which actually, if looked at carefully, reduces to a hollow, meaningless phrase. I want to show to you why simultaneous elections in the present context would amount to a constitutional farce, a constitutional perversity. Indeed, it would be an attempt to establish the tyranny of some and to ignore the will of the people, of the individual, of the majority. The proposal of simultaneous elections, which is of course fancily dressed up as one nation, one election, for parliament and assemblies across India is a constitutional perversity and hits the very core of democracy. It is antithetical to the core of democracy in India. It goes against the grain of the basic structure of the Indian Constitution. It goes against the will of the people. It denies the individual the right to elect the government of their choice and to remove the government of their non-choice if they so feel at any time. And it is nothing but another example of authoritarianism and dictatorial approach to our constitutional democracy. Let me give you a few quick examples. I can multiply these examples manifold, but I'll give you just five examples, and they are illustrative. This proposal, again dressed up very nicely with catchy phrases, they sound nice, but please look at these five questions. If you have answers, please tell us. When I mean you, I mean the government of India, I mean Mr. Modi. Question number one, does it respect, reflect and represent the will of the people as manifested, for example, in a no confidence motion? Any time, any day, any month, in a 5-year term? Does a simultaneous election, a so-called one nation, one rule, one nation, one election, not dilute, inhibit this very concept of a no-confidence motion? And I am not talking of assembly or parliament, it applies across the board. Second, does it take into account the vanishing of a majority of an elected government? For whatever reason, disenchantment, anger, conscious steps, does it take that into account? Third, does it want this country to suffer long, long, long spells of president's rule? Is that Mr. Modi's definition of democratic, constitutional, electoral governance? President's rule, friends, is an apavad, an exception, for an emergency, for necessity. It is not to be made into a rule. Question number four. Does it respect the individual choice of an individual voter, which includes a group of voters, to throw you out anytime? When you say individual voter or group of voters, that means as represented by their elected representative in assembly or parliament. Does it reflect that will, which can change at any time? And last but not the least, does it require 1, 2, 3, 20, 30 constitutional amendments? And do we have the consensus for those, even one constitutional amendment, leave aside 10 constitutional amendments? So therefore, we said that you are in fact going to force, if this room is a democracy, then you are forcing each one of you in this room that you must keep this gentleman elected for 5 years. You have no option.
And if your representative removes him before 5 years, then the central government, I must impose president's rule, because you're not supposed to remove him. Therefore, is the object to keep our assemblies in suspended animation for long periods? Is this Mr. Modi's idea of federalism? All these nice phrases we are told, cooperative federalism, competitive federalism. Ye kaun sa federalism hai? Ye federalism vihin federalism hai. When you have long spells of president's rule, you are actually imposing the tyranny of the unelected. Suppose he is a state X and you put him in president's rule every time for 6 months, then 1 month again something happens, then again 6 months, then again 6 months. Is it not a tyranny of the unelected for this state? It is not that you may not desire simultaneous elections. We all desire. We will all desire the moon also and the stars also. In fact, our country had simultaneous elections for almost 2 decades or 1.5 decades after independence. You remember, 52, 57, 62, etc. But we respected the will of the people. Suppose a Kerala government fell in so-and-so year, you have to have new elections. It doesn't mean Kerala must wait for another 2.5 years to have an election. I'm talking of the 60s. Or it doesn't mean that Kerala must remain in president's rule for 2.5 years. Therefore, as somebody said, and I am not conceding for the Modi government that there are good intentions. Please don't misunderstand me. मेरे अनुसार बिल्कुल भी अच्छे इरादे नहीं हैं, बद इरादे हैं. लेकिन अच्छे इरादे भी मान लीजिए तो वो कहावत याद है आपको, द पाथ टू हेल इज पेड विद गुड इंटेंशंस. तो अच्छे इरादों के आधार पर कहीं नरक में नहीं खींच लें हमारे संवैधानिक ढांचे को, ये अति आवश्यक है सोचना. आज कहाँ लिखा है हमारे संविधान में, या हमारे संविधान को छोड़िए, हमारे इतने उच्च विवेक के इतने वाइज लोग 3 वर्ष बैठे थे 46 से 49 तक संवैधानिक असेंबली में. उन्होंने कभी ये कहा कि बाय फोर्स एंड कंपल्शन एक साथ चुनाव होना चाहिए? हम सब चाहते हैं, मैं भी चाहता हूँ चुनाव एक साथ हो, आप भी चाहते हैं, उसमें कोई आपत्ति नहीं है. लेकिन ये जो बात आज हो रही है वो संवैधानिक कंपल्शन से, बिना कोई संवैधानिक विकल्प के अनिवार्य रूप से चुनाव होना ही चाहिए एक ही बार एक ही साथ. तो ये हमारे निर्माताओं ने कभी क्यों नहीं सोचा? क्या आप उनसे ज़्यादा विवेकशील हैं, ज़्यादा ज्ञानी हैं, ज़्यादा समझदार हैं? और इज इट येट अनदर शगुफा विच यू हैव थ्रोन, विच साउंड्स नाइस, विच इज़ अ ग्रेट जुमला, वन नेशन वन इलेक्शन, बट एट द कोर इज ए हॉलो कॉन्सेप्ट विदाउट मीनिंग. आर यू गोइंग टू हैव 2/3 मेजोरिटी प्रेजेंट इन वोटिंग फॉर नॉट वन बट एटलीस्ट, आई काउंट एटलीस्ट 10 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स आर रिक्वायर्ड. संविधान ये नहीं है कि आपने यहाँ पर जाके थोड़ी दर्जी की तरह इनके इस कंधे के ऊपर थोड़ी सिलाई कर दी. इस कंधे की सिलाई के लिए शर्ट पर वहाँ भी सिलाई करनी पड़ती है, नीचे पैंट पर भी सिलाई करनी पड़ेगी. 10 करेंगे सिलाई आप, संविधान पे आपके कहाँ आपके 2/3 बहुमत है. एक बड़ा रोचक कारण दिया जाता है खर्चे का. फ्रेंड्स, डू यू नो दैट आरटीआई एंड पार्लियामेंट्री कमिटीज हैव सेड दैट द मैक्सिमम एक्सपेंडिचर फॉर ए सेंट्रल एंड ऑल असेंबली इलेक्शंस पुट टुगेदर इन इंडिया इज 4,500 करोड़, ए वन टाइम कॉस्ट. इफ यू अज्यूमिंग यू हैव ऑल इलेक्शंस, 4,500 for central and state governments. Well, a separate RTI, mind you, disclosed that only from 2014 to 2018, Mr. Modi still has 1 year to go, his government has spent
4,600 crores. That is 100 crores more than the cost of our elections. This is only one government in 1 4-year term, known as the Modi government. तो ये घड़ियाली आंसू खर्चे के ऊपर कोई जमते नहीं हैं, आपको विश्वास कोई नहीं करता इस पर, ये बहुत घड़ियाली लगते हैं, ये बहुत आडंबर से ओतप्रोत लगते हैं। आज सच्चाई ये है मित्रों कि ये शब्द, ये वाक्य एक देश एक चुनाव, जिसका सही अनुवाद वास्तव में होना चाहिए एक साथ चुनाव, जिसको एक जुमला बनाया गया है, एक नेशन एक राष्ट्र एक चुनाव, इसके अंदर कोई सब्सटेंस नहीं है। ये एक शगुफा फेंका गया है कुछ अस्थिरता पैदा करने को, कुछ हलचल पैदा करने को। ये सरकार हलचल की सरकार है, हर दिन एक नया नया जुमला, नई नई हलचल होनी चाहिए। हमें आज तक ये 5 महत्वपूर्ण प्रश्नों का उत्तर नहीं मिला। इस प्रकार के 10-15 और प्रश्न हैं हमारे पास कि क्या सैद्धांतिक रूप से, सांविधानिक रूप से, नीतिगत रूप से, कानूनी रूप से ये जुमला नंबर 1 हमारे देश के संघीय ढांचे का आदर करता है? क्या ये हर व्यक्ति विशेष के वोट का आदर करता है? आज कभी भी आपके दूत जो संसद में या असेंबलीज में हैं, वो किसी को अविश्वास मत पे हटा सकते हैं? क्या उस अविश्वास मत का, जो किसी भी गणतंत्र लोकतंत्र की नींव की हड्डी होती है, ये सुझाव आदर करता है? क्या ये सुझाव एक तौर तरीका नहीं है इस देश को लंबे समय के लिए राष्ट्रपति शासन में रखने का? क्या ये हमारे संघीय ढांचे के विरुद्ध है, हमारे सांविधानिक स्पिरिट के अनुकूल है? क्यों हमारे इतने ज्ञानी और विवेकशील निर्माताओं ने इसको अनिवार्य नहीं बनाया? जैसा मैंने कहा कि हमें बहुत हर्ष होता और हुआ इस देश में 15 वर्ष तक कि एक साथ चुनाव हुए, लेकिन आज इसकी बात नहीं हो रही है। अगर अपने आप स्पॉन्टेनियस तरीके से स्थिरता ज़्यादा आती है, बहुमत ज़्यादा आते हैं, 5-5 साल सरकार चलती, बहुत अच्छी बात है। आज हमारा जो डिबेट है वो उस विषय पे नहीं है, आज है अनिवार्य रूप से, बाध्य रूप से, सांविधानिक डंडे के रूप से क्या आप पूरे देश में एक साथ चुनाव करवा सकते हैं? ये हमारे निर्माताओं ने कभी भी नहीं सोचा, न संविधान में डाला। और क्या लगभग 10 से 20 ऐसे सांविधानिक संशोधन जो अनिवार्य होंगे इस प्रकार के प्रस्ताव के लिए, उसके लिए आपने कोई भी सहमति बनाने का प्रयत्न भी किया, या सहमति बनाने का प्रयत्न छोड़िए, सहमति है क्या इसके लिए कि आप 2/3 से संविधान संशोधन करेंगे, एक बार नहीं, 5 बार नहीं, 10 बार, या 10 संविधान के अंगों में, और पूरा देश दोनों हाउसेस मान लेंगे या तैयार हैं? आज किसी ने कहा था कि लोकतंत्र शायद सबसे गलत तरीका है शासन करने का, लेकिन जो भी विकल्प हैं उनमें सबसे बेहतर है। तो लोकतंत्र में ये अनिवार्य है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है आपके समर्थन को। उस समर्थन को आप आर्टिफिशियल तरीके से संविधान को संशोधन करके नहीं बना सकते। अगर ये करेंगे तो ये एक तानाशाही होगी, सांविधानिक नाम दिया जाएगा, होगी तानाशाही। बद इरादा है, इरादा अच्छा नहीं है, लेकिन अगर इरादा अच्छा होता तो भी वो अंग्रेजी की कहावत लागू होती, पाथ टू हेल इज पेड विद गुड इंटेंशंस। इसलिए मैं समझता हूँ कि बार बार इस शब्द का प्रयोग करना बिना ये बताए कि इसका स्वरूप क्या है, इसके तथ्य क्या हैं, इसके आधार क्या हैं, ये कैसे होगा, इसके एलिमेंट्स क्या हैं, ये पूरे देश को बरगलाने और मूर्ख बनाने की प्रक्रिया है। धन्यवाद। इसमें खड़ा, इसमें तो नहीं ना कुछ, हाँ एक सेकंड, इसका कलर मैं
मैं बॉयकॉट शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा, ये आपका शब्द है। हमारे विचार इसके विषय में कुछ हद तक पहले से ज्ञात हैं, हमने लिखित भी दिए हैं, और कोई औचित्य नहीं होता जाके उन्हीं विचारों को वापस व्यक्त करना। हमारे विचार सर्वविदित हैं, हमने लिख के भी दिए हैं, मैं भी उसमें भागीदारी रहा हूँ पहले, इसलिए कोई इसमें कोई नई बात नहीं कह रहे हैं हम। आप किसी एक चीज़ को बोलते हैं, उसके अंदर की उसमें क्या दम है, उसमें क्या मीट है, उसमें क्या फ्लैश है, उसमें क्या अंदर घुसा हुआ, बताते नहीं है देश को, तो ऐसे प्रपोजल प्रस्ताव का क्या करें हम। हाँ, तो वो हमारा हमने पहले दिया था, बट अभी हम नहीं गए हैं, ये बात सही है, हम नहीं गए। हाँ, इलेक्शन कमीशन तो इसीलिए मैंने कहा ना कि हमारा स्टैंड इसमें सर्वविदित है, पहले से चुनाव आयोग को दिया गया है, इसलिए सब जानते हैं हमारा स्टैंड जी। आपके समक्ष बिल्कुल अनौपचारिक रूप से कई लोगों से बात होती रहती है, हुई है, लेकिन आपके समक्ष कई विपक्ष पार्टियों का मत सामने रखा गया है, किसी ने लिखित दिया है, किसी ने मौखिक कहा है। मैं नहीं समझता कि विपक्ष के किसी भी व्यापक हिस्से में इसका समर्थन है। निश्चित रूप से बातचीत हुई है, आप औपचारिक रूप से सोचते हैं कि हम लिखित रूप से आपको एक मिनट से मीटिंग देंगे, ऐसी बात नहीं होती है, हमें बिल्कुल बात हुई है। Exactly. You have answered my question yourself. Have you not answered my? Have you not answered your own question? No, I'm saying, you think that a Belgium or a Liechtenstein election is comparable to an Indian federalism? I am very grateful to you for giving the examples, which are precisely the reasons why you should not apply it here. Does Liechtenstein or Belgium have 23 states? Having 28 states with differing elections, different tenures, different fallings, different no confidence motions, different coalitions, different parties, and do they have, I don't know, at last count the election commission put the number of parties in this country at over 150. So I think you've answered your own question. See, everything is possible within the confines of the existing constitution. The existing constitution and its 3 years founding fathers never envisaged the very concept of one nation, one election. You can always tweak the result 2 months later, 2 months earlier. You can always tweak the election because the last date for the new assembly to meet can be X or Y. Those are permissible limits. That is very different from saying that you start trying to make the whole country into a sink. So you are now talking of square pegs in round holes and round pegs in square holes. कान से सुन रहा हूँ भैया, प्यास लगी थी इसलिए कान से सुन रहा था। चलिए बताइए। ये भी आपने अपने प्रश्न को अपने आप उत्तर दे दिया है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब उस श्रृंखला में जिसकी बहुत कड़ी निंदा होनी चाहिए, उसमें माननीय गडकरी जी भी जुड़ गए हैं। आप ये बताइए, ये कोई आम आदमी है? ये कोई ए किसी बी के घर में जा रहा है सोशल कॉल करने, चाय पीने? केंद्र के इतने उच्च स्तर के मंत्री एक ऐसे व्यक्ति, ऐसे परिवारों में जा रहे हैं जो इतने भर्सना योग्य आरोपों से ग्रस्त हैं, उसके बाद आप तकनीकी एक्सप्लेनेशन देंगे, सुझाव देंगे कि अभी वो आधे कन्विक्ट हुए, आधे नहीं हुए, अपील में है, बेल में है, फलाना ढिकड़। क्या आप समझते हैं कि इससे संकेत नहीं मिलता आपको? सीधा मूल बात को आप भूल रहे हैं कि
कि इस प्रकार की प्रक्रियाओं का पिछले चार वर्षों से इस देश में किस प्रकार सीधे रूप से, मैं रिपीट कर रहा हूँ, सीधे रूप से और उससे कहीं ज़्यादा परोक्ष रूप से समर्थन किया जा रहा है, प्रोत्साहित किया जा रहा है, उसको थपथपी दी जा रही है। ये शुक्र करिए कि ऐसे मंत्रियों को इनाम नहीं दिया जा रहा है या इनकी पदें और उनको प्रमोशन नहीं दिया जा रहा है, हम तो इसी बात का शुक्र कर रहे हैं। और आज जो इस देश में हम बार बार यहाँ ब्रीफिंग लेते हैं आपसे, जो वातावरण पैदा हुआ है, जिसको मैंने अंग्रेजी में इसी मंच से कहा था, अ विंक एंड अ नॉड, वेल फ्रेंड, इज नो मोर अ विंक एंड अ नॉड, इट इज़ नॉट इनडायरेक्ट, इट इज़ अ डायरेक्ट सपोर्ट, एंड एवरीबडी अंडरस्टैंड्स दैट द मशीनरी ऑफ द स्टेट विल नॉट बी यूज्ड अगेंस्ट। ये बताइए मुझे आप कि आप आरोपित हैं और ये मंत्री हैं, क्या पुलिस आपके ऊपर सही कार्रवाई करेगी अगर हर दिन आपसे मिलने आएंगे ये मंत्री? ये आपको क्या संभव लगता है या भारत के संदर्भ में सही लगता है, वो भी केंद्रीय मंत्री? तो ये तो सब तौर तरीके होते हैं संकेत देने के, ये भर्त्सना योग्य है और हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। और खैर, केंद्रीय मंत्री इन तीनों में सबसे उच्च स्तर के तो गडकरी जी हैं। हमने तो सुना है कि प्रधानमंत्री पीएमओ ऑफिस में भी थोड़ा उनके ऊपर डील रहती है। ऐसे मंत्री अगर समर्थन करेंगे ऐसे व्यक्तियों का या ऐसे वक्तव्यों का, तो कहानी बड़ी स्पष्ट है। आई मस्ट रिपीट वेरी ब्रीफली इन इंग्लिश, दिस इज कंडेमनेबल, वी हैव सेड सो अर्लियर मेनी टाइम्स एंड यू आर सीइंग प्रूफ ऑफ व्हाट वी हैव सेड। इट इज नॉट मेयरली इनडायरेक्ट सपोर्ट, नॉट अ विंक एंड अ नॉड, इट इज डायरेक्ट सपोर्ट by no less than high level central ministers and then perhaps the third or the fourth senior most man in the cabinet supporting those ministers statements. These are people accused of the most horrendous reprehensible crimes. How do you expect a independent balanced objective investigation by the criminal authorities when ministers of this level openly shamelessly and with impunity support this kind of conduct? भाई मैंने इसका नहीं, कुछ लोगों ने नाम लिया था इसका, मेरे को भी देखने को कहा था, इस विषय में नहीं, वैसे ही एक मनोरंजन के लिए, मैंने देखा नहीं, मैं जानता नहीं हूँ, जो कोई आधिकारिक व्यक्ति देख के आपको जवाब देंगे, अगर कोई होगा ऐसा तो हम देख के निरीक्षण परीक्षण का, हमने तो ना देखा है ना हम जानते हैं इसके बारे में, लेकिन निश्चित रूप से एक दो दिन में आपको बताएंगे। I understand. I was just told that there is some such thing. We don't worry. We will respond to it. I mean, if there is something objectionable, I am not suggesting this way or that way. I have certainly no idea of it. People here have not looked into it. But in a day or two, we'll look into it and revert to you. Not to worry. नहीं, मैं नहीं समझता कि इस प्रकार से हर जो मुद्दा हो रहा है उच्चतम न्यायालय में उसमें आप कोई राजनीतिक आरोप लगा सकते हैं। ये मामले चल रहे हैं, कई लोग वकील की हैसियत से अपीयर हो रहे हैं, इसको कोई राजनीति में इस वक्त खींचना सही नहीं होगा और मैं इस पर बिल्कुल टिप्पणी करना सही नहीं समझूंगा। ये सब जुड़े मामले हैं, ये आते रहते हैं जाते रहते हैं। 19 सर, इट इज़ नॉट मेयरली रीजनल पार्टीज विच इज़ कम्प्लीटली अगेंस्ट रीजनल पार्टीज, ऑफकोर्स यू आर राइट, इट इज़ कम्प्लीटली अगेंस्ट स्टेट्स, यू आर राइट, बट इट इज़ अगेंस्ट द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ आर कॉन्स्टिट्यूशन। सी द पॉइंट इज, यू कुड हैव हैड अ प्रेसिडेंशियल कॉन्स्टिट्यूशन, नोबडी सेज द प्रेसिडेंट्स कॉन्स्टिट्यूशन इज बैड, बट आवर पीपल डिसाइडेड टू हैव अ पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। Now, unless you completely change the system, you can't start putting square pegs in round holes in the middle of it. What do you think will a regional coalition do?
Can you say by law, I hereby declare that this country shall have no coalitions? I hereby declare that this government, even if it loses a majority, shall last 5 years. Well, that you can do, but is it not anti-democratic? And you can only do it by declaring president's rule. Raman. आपके प्रश्न में कई सारे assumptions हैं जो गलत हैं. निश्चित रूप से ऐसे उच्च ख्याल हमेशा होने चाहिए सेशन की शुरुआत में, लेकिन अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो एक सिर्फ पिछले सेशन का उदाहरण लें. हमने एक मुद्दा ज़रूर उठाया शुरू में, उस मुद्दे के दो दिन के बाद पूरे सत्र को नष्ट किया सत्तारूढ़ पार्टी और उनके सांसदों ने. यह आपके कैमराज पे है, ये हमारे आरोप हैं, ये प्रेस में है. तो मैं सिर्फ इतना करूँगा, बहुत आदरपूर्वक विनती करूँगा कि ऐसे शब्दों का आत्मसात हम तो निश्चित करेंगे आदरपूर्वक, लेकिन सत्तारूढ़ पार्टी भी कृपया, सरकार भी कृपया ऐसे शब्दों का आत्मसात कर ले. जब ये सरकार विपक्ष में थी ये सत्तारूढ़ पार्टी, और अब जब ये सत्ता में है, इन्होंने हमेशा इसका हनन और उल्लंघन किया है, और इसलिए इस प्रकार के उच्च विचार हमारे से पूछना उनको शोभा नहीं देता. सी, आई टोटली डिसएग्री विथ सच कॉमेंट्स, आई कंडेम देम, बट आई डू नॉट बिलीव दैट आई वुड ऑब्जेक्ट to the free speech right of people to speak such things, even though they may be foolish things. I don't think I'll be given the same license by them, but I certainly would give them the license. Secondly, I think none of these comments matter. The Supreme Court will go into it in law. There are judgments of the High Court and a judgment of the Supreme Court, and a large bench will consider minutely. So I think we should all refrain from making such comments, but I am sure such motor mouths will not refrain, so let them do it. See, I do not. Can I speak? I do not intend to refer at all to any institution, individual, company, entity, etc. But you have raised an important question, and let me tell you the full stand of the Congress. Because you should know the stand of the party. No, and I am going to give it to you in writing. No, I'm asking, you are entitled to ask after I finish my answer. You are drawing your assumptions after asking a question without hearing the answer. Any institution, and this is not person specific, it is not company specific, it is not in any way, we are not bothered about individuals. Our attack is on the government. And my stand is, and if necessary, this will be given to you in writing also. In fact, I wanted to make sure that we put it down on writing, because there's, you have no confusion. Any institution which is seeking such status, and this applies to you, to him, to this and that, must establish its credentials by various acknowledged, established tests. What are those tests? Adequate infrastructure, outstanding faculty, credible research output, a place of prestige in the academia. This is the obligation of the government and the HRD ministry. And till now, apart from a lot of talk, we have not seen great achievements in this regard by the HRD or the government. I think it is counterproductive and wrong to focus on individual or institution X or Y by taking names or otherwise. The need of the hour is for the HRD ministry, and we are trying to be as constructive as possible. The need of the hour is for the HRD ministry to look into these 4 or 5 established criteria, and certainly if you satisfy them in a very objective, proper way, then to grant you that status. But equally to be extremely strong and harsh if you don't satisfy these criteria. And at the moment, I think we need a proper, transparent system where you will share with the nation how you applied the criteria
and how you've done it. मैंने आपके प्रश्न का बड़ा स्पष्ट उत्तर दिया है. मेरा जो उत्तर है वह किसी भी व्यक्ति विशेष, संस्था विशेष, कंपनी विशेष, एंटिटी विशेष से कोई संबंध नहीं रखता, बल्कि मेरा उद्देश्य ये है कि इस देश को सकारात्मक रूप से आगे बढ़ने के लिए अति आवश्यक है कि हम व्यक्ति विशेष, संस्था विशेष, कंपनी विशेष टिप्पणियां न करें. जो आवश्यक, अति आवश्यक है वो एक ही चीज़ है कि केंद्रीय सरकार और HRD मिनिस्ट्री जो अभी तक हमको समझा नहीं पाई है, उसको तीन चार जो कसौटियां हैं, आधार हैं, जाने माने उच्च स्तरीय शिक्षा के क्षेत्र में, उनके आधार पर ऐसे अर्जियों को अवलोकन करके पारित करना चाहिए, देना चाहिए, ग्रैंड करना चाहिए. ये क्या कसौटियां हैं हम सब जानते हैं. एक कसौटी है कि पूरी तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर व्यापक रूप से है कि नहीं. दूसरी कसौटी है कि फैकल्टी क्या उत्तीर्ण उच्च स्तरीय है कि नहीं है. तीसरी कसौटी है जो कि पुराने चले आए वाले, नए वालों की बात नहीं होगी, उनका रिसर्च आउटपुट क्या हुआ है अभी तक, कितने कागज़, कितने लेख निकले हैं. चौथा एक कसौटी हो सकती है पुराने जो एग्जिस्टिंग ऐसी संस्थाएं हैं कि क्या उनका स्तर है, क्या उनकी मापदंड हैं और क्या उनका एक स्टेटस है पूरे विश्व में, इत्यादि इत्यादि. तो आज तक हमें केंद्र सरकार और HRD से इस प्रकार की ट्रांसपेरेंसी नहीं मिली है. इसकी ये अति आवश्यक है और निश्चित रूप से अगर इन कसौटियों के आधार पर वो पारित करेंगे तो हम समर्थन करेंगे. With three clear answers on individual names, you still not understood my answer. It's my tragedy, not yours. Well, let me be very specific since you are asking a question. Is it so unusual? Just because you name a particular minister, you have a very strong precedent in Dr. Subramaniam Swamy losing his teaching perks and position in Harvard for things he wrote and spoke. Does it sound very, very vastly different to you as to what happened in Jharkhand? It may have been a more sophisticated version. Dr. Swamy may have been more blunt, but at the bottom, does it not reflect a similar mindset? Therefore, obviously we are not Harvard, obviously we are not here to decide, but a suggestion by anybody, I think, will draw an instant parallel in the minds of people that eminent institutions where people have an affiliation are bound to ask. Now, I'm not saying they will do it or not do it, this is only expression of a view, but it has been done in the past. I know that Mr. Jayant Sinha holds no teaching position there. I know that also. Sir, Rahul Gandhi jo hai wo Muslim Buddhi ji se milne ja rahe hain. Iska matlab kya hai party? Bhaiya, ye kab se hua ki humko kisi bhi samuday, kisi bhi varg, kisi bhi dharm, kisi bhi varg ke logon se milne se pehle aapki ya BJP ki anumati chahiye kya? Jahan tak maine suna tha pichli baar to Rahul Gandhi ji kam se kam sainkdon aise वर्गों, ग्रुप्स, समुदायों से मिले हैं. आप ये प्रश्न वैसे तो नहीं पूछते हर दिन, आज क्यों पूछ रहे हैं? और इस देश में कोई कानून नया बनाया गया सरकार द्वारा कि ऐसे वर्गों से मिलने से पहले उनकी अनुमति लें या उनको सूचित किया जाए? बल्कि ऐसा प्रश्न जो सरकारी सर्कल से उठता है वो उनकी मानसिकता को दर्शाता है. देखिए, ऐसे भद्दे कमेंट्स, मेरे को पता नहीं कौन क्या कह रहा है. मैं तो कमेंट के ऊपर जवाब दे रहा हूँ बड़ा स्ट्रेट. हमारा स्टैंड बड़ा स्पष्ट है. जिस देश में गौरवशाली सांविधानिक लोकतंत्र है
वहाँ ऐसी भद्दी बातें करने का अधिकार किसी को नहीं है। इससे ज़्यादा स्पष्ट मैं कुछ नहीं कह सकता, न आपको है, न मुझ में है, न इस समुदाय को है, न उस समुदाय को है। और मैं नहीं समझता कि किसी भी सही ग्रुप में ऐसा मत है। कोई आदमी जो मर्जी अगर कह देता है इस देश में, तो उसको आप ये नहीं मानिए कि वो कसौटी है या मापदंड है या मील पत्थर है। आज इस देश में संवैधानिक न्यायपालिका सिद्धांत कानूनों से चलने वाला देश है, इसलिए इस प्रकार के भद्दे कमेंट्स की आवश्यकता नहीं है। समर्थन का तो दूर की सवाल है, इनकी भर्त्सना करने योग्य है।